एक्स ज़ीरो और वाई भी ज़ीरो। अभी यहाँ से मैं डिस्टेंस मेजर करता हूँ, ये एक्स की डिस्टेंस है, ठीक है। वापस उसी पोजीशन में आते हैं। इस कमांड के साथ देखो टूल यहाँ से यहाँ तक आएगा, फिर इस कमांड के साथ y-5 यहाँ से इस तरफ आएगा, फिर x136 के साथ जब यहाँ पे होगा तो फिर यहाँ पे आएगा वापस।